जानवरों से जुड़ी 10 मजेदार बातें। नंबर 1, दुनिया का सबसे पढ़ा लिखा पक्षी एक पक नाम का तोता है, जिसके शब्दकोश में 1728 शब्द है। नंबर 2, कुत्ते, बिल्ली, गाय और अन्य जानवर भी इंसानों की तरह आत्महत्या करते देखे गए हैं। नंबर 3, मरी हुई चींटी में से एक रसायन निकलता है, जो किसी जिंदा चींटी पर गिर जाए तो अन्य चींटियां उसे मरी हुई मान लेती है। नंबर 4, हाथी को लोगों की अच्छी पहचान होती है। हाथी अपने दोस्त और दुश्मन को कभी नहीं भूलता। नंबर 5, 1 पाउंड शहद के लिए मधुमक्खी को 20 लाख फूलों तक घूमना पड़ता है। नंबर 6, पेंगुइन के शरीर में खारे पानी को स्वच्छ जल में बदल लेने की अद्भुत क्षमता होती है। नंबर 7, लगभग हर साल 1000 पक्षी शीशे वाली खिड़की से टकराकर मर जाते हैं। नंबर 8, बूमस्लैंग नाम के सांप के काटने पर शरीर के सभी छेदों में से खून बहना शुरू हो जाता है। नंबर 9, जिराफ घोड़ों से भी तेज भाग सकते हैं और ऊंट से ज्यादा दिनों तक पानी के बिना रह सकते हैं। नंबर 10, संसार की सबसे तेज उड़ने वाली पक्षी बाज है, जो 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकती है।